अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है? इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के करम से ठीक होगी। अल्लाह आपको बाहिफ़ाज़त ठीक भी रखे माशाअल्लाह। ये देखो आज की बकरी। और मेरी यूट्यूब फैमिली, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया मेरे को माशाअल्लाह। आप लोगों के प्यार की वजह से आज मेरी बकरी जंगल से वापस आ गई। ट्रेन मेरी मैं जो आप लोगों को ट्रेन दिखा रहा था वो ट्रेन यही है। तो माशाअल्लाह ये देखो, और कितना अच्छा और कितना प्यारा बकरी लग रहा है मेरे को माशाअल्लाह। लाल अच्छा लग रहा है, सफ़ेद अच्छा लग रहा है। आप लोग बताओ, काला और सफ़ेद अच्छा लग रहा है तो आप लाजम बताइए। तो ये देखिए माशाअल्लाह कितना प्यारा। और पीछे का व्यू देखे, पीछे खजूर हैं। तो ये देखो पीछे खजूर में कतर दोहा से वीडियो बनाता रहता हूँ माशाअल्लाह। आप लोगों की सपोर्ट की वजह से, आप लोग मेरी बहुत सपोर्ट करते हो। आपके अल्लाह सपोर्ट करेगा इंशाअल्लाह। आपका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मैं। तो भाई को आप सपोर्ट में इसी तरीके बने रहिए भाई के साथ। तो मेरी ख़वातीन हज़रात जिधर से भी देखते हैं इंडिया से, तो माशाअल्लाह बहुत प्यार मिल रहा है मेरी प्यारी कंट्री से। तो भाईजान पाकिस्तान से भी मेरे को अच्छा प्यार मिल रहा है माशाअल्लाह। तो वीडियो पूरी देखा करो, तो जितना ही मेरा गुजर पाई है वीडियो पूरी देखा करो है। तो सब्सक्राइब करा करो इंशाअल्लाह। अल्लाह का फजल नाल, अल्लाह का करम नाल। तो लाजम सपोर्ट करो है। थारो भाई थारा वास्ते वीडियो बनावे, कितनी थारा वास्ते तकलीफ़ करूँगा, लेकिन तुम लोग सपोर्ट नहीं करता। जितना भी मेरा परदेसी भाई है सब ना दिखाऊँगा, दसूँगा। तो कितनी प्यारी वीडियो है, कितनी अच्छी वीडियो है माशाअल्लाह। मेरे को तो बहुत अच्छी लग रही है माशाअल्लाह। आप लोग बताइए, जितनी भी मेरी यूट्यूब फैमिली है सब मीना प्यार दो। तो देखो माशाअल्लाह गुजर पाई जितना भी है मेरा हूँ जम्मू कश्मीर तो भाईजान। आप लोग तुम लोग सपोर्ट करो। मीना फिर थोड़ा उर्दू भी बीच में बोलना ज़रूरी है ना। तो इस वास्ते इस तो पहला मैं कदे बोलियो नहीं, अपनी लैंग्वेज कदे मैं बोली नहीं। तो दसियों मीना वीडियो सही लगी है नहीं लगी। तो यह वीडियो इस तरह की मेरी है। प्यारी बकरी हैं, ये बरबरी बकरी हैं। कतर तो वीडियो बनाता रहूँ। तो माशाअल्लाह थारी सपोर्ट की वजह नाल, आप लोगों की सपोर्ट की वजह से मेरे को आज इतना अच्छा और इतना खुश में हूँ कि वो चीज़ मैं आपको बताऊँगा आगे की वीडियो में इंशाअल्लाह। तो ये देखिए माशाअल्लाह कितनी अच्छी और कितनी प्यारी लग रही है मेरे को आज की वीडियो। आप लोग बताइए, आप लोग को अच्छी लगती है नहीं? तो जितना भी मेरा गुजर पाई है सब सपोर्ट करो हैं भाईजान। जितना भी है जो भी भाई देखते हैं मेरे सब फ्रेंड, मेरे यूट्यूब जितनी भी फैमिली है ना भाईजान, भाई को लाजम सपोर्ट करो। तो ये देखिए ये कितनी अच्छी और कितनी प्यारी बकरी हैं। तो आज ये दिखा रहा हूँ, कल इंशाअल्लाह आगे किधर दिखाऊँगा इंशाअल्लाह। तो भाईजान ये सिस्टम है इधर का, ये ऐसा पिलर लगाया हुआ है, ये पाइप है, ये जाली लगाया है, इसके अंदर पेरी का दरख्त है। ये देखो, तो ये देखो भाईजान। तो ये बकरी, ये ऐसा व्यू, ऐसा नज़ारा पीछे का, ऐसा पीछे का नज़ारा है देखा। तो ये देखिए आप लोग वीडियो में बने रहिए, तो एंड तक पूरा वीडियो वॉच कीजिए। तो सपोर्ट करियो पाइयों सारा पाएगी अपना ही सपोर्ट करियो। तो तुम जितना भी देखें सपोर्ट करता रहियो इसी तरीका नाल है। थारों बहुत शुक्रगुज़ार हाँ। अगर तुमने हिंदी पसंद नहीं आती तो मैं गोजरी में भी करूँगा, गोजरी पसंद नहीं आती तो हिंदी में भी करूँगा इंशाअल्लाह ब्लॉगिंग। वो एक छोटो जो ब्लॉगर हाँ, तो थारी सपोर्ट की वजह से आगे जाऊँगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के फ़ज़ल से आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है मेरे को, मालूम है पब्लिक मेरे को इंशाअल्लाह सपोर्ट करेगी इंशाअल्लाह। तो पब्लिक की सपोर्ट की वजह से मैं आगे जाऊँगा इंशाअल्लाह। तो ये देखते रहिए, ऐसा नज़ारा है। तो वीडियो पूरा वॉच कीजिए, जहाँ से भी देखते हैं वहाँ से भाईजान कमेंट में बताना मेरी वीडियो कहाँ से देखते हैं, कहाँ से नहीं देखते हैं, किधर मेरी वीडियो जाती है किधर नहीं जाती है, मेरे को बताना इंशाअल्लाह है। तो आप लोग सपोर्ट में इसी तरीके बने रहिए इंशाअल्लाह। ये देखिए नज़ारा, ये देखिए नज़ारा, देखो ये देखो बकरी, ये देखो ये बकरी को पता नहीं क्या हो गया। ये कान में सिलाई करवाई हुई है, देखो कान में नंबर भी लगा हुआ है 22167। तो भाईजान सपोर्ट करते रहिए, इसी तरीके से बने रहिए इंशाअल्लाह। तो मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ने ज़िंदगी दी, आप लोग भी दुआओं में याद रखो, मैं भी याद रखता हूँ। तो माशाअल्लाह मेरे को उम्मीद है खुदा के घर पे इंशाअल्लाह सपोर्ट मिलेगी।
तो इसी तरीके बने रहिए इंशाअल्लाह।